مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله للناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت کے ساتھ درود صلوات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله حضرات محترم برادران اسلام اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس کے فضل و کرم سے میں آپ سب جمعۃ المبارک کی اس پاکیزہ گھڑیوں میں حاضر ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میری آپ سب کی حاضری قبول فرمائے اور جو سنے سنائے اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایام حج ہیں اور حجاج کرام حج بیت اللہ شریف کے لیے کشاں کشاں حرمین طیبین کی طرف رواں دواں ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ بار بار سفر نصیب فرمائے اور جو حجاج کرام جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حج میں آسانی پیدا فرمائے اور انہیں حج مبرور عطا فرمائے. چونکہ ذیقعد جو ہے یہ بھی حج کا مہینہ ہے, پھر 10 ذی الحج کو وہ عظیم و شان اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اجتماع بخشتے ہیں جو سنت ابراہیمی کے حوالے سے جو ہے وہ ہماری بہت بڑی یادگار ہیں. تو یہ بڑا عظیم سفر بھی ہے, بڑی عظیم عبادت بھی ہے اور بڑی عظیم سعادت بھی ہے. جو لوگ حج کر چکے ہیں ان کو ان کی خوش قسمتی ہے, جو نہیں کر سکے اللہ تعالیٰ انہیں یہ توفیق بخشے اور اس گھر کو جائیں. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے اپنی حیات مقدسہ میں ایک مرتبہ حج فرمایا اور 4 عمرے فرمائے, تو اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بلکہ قرآن پاک کی جو آیہ کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع علیہ سبیلا, اے لوگو بیت اللہ شریف کا حج کرنا فرض ہے اس بندے پر من استطاع علیہ سبیلا جو وہاں جانے کی طاقت رکھتا ہے, جس کے پاس مالی طاقت بھی ہے بدنی طاقت بھی ہے. اور اگر یہ شرط نہ ہوتی تو جتنا آج کل ایک حج پر خرچہ آ رہا ہے تو ہر بندے کے لیے وہ ممکن نہ ہوتا. تو اللہ پاک کو پتہ تھا کہ یہ جو ہے وہ مہنگا بھی ہوگا, سفری لوازمات بڑھیں گے. تو اللہ پاک نے فرمایا اگر تم میں طاقت, اگر طاقت نہیں تو تم پر فرض نہیں, اور جو چیز فرض نہیں اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. تو فرمایا بہر ہمارے جو دیوانے لوگ ہوتے ہیں وہ کمیٹیاں ڈال کے قرضے اٹھا کے بھی چلے جاتے ہیں. تو بہر اللہ تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ وہ اپنے بندے پر بلا وجہ بوجھ نہیں ڈالتے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, انسان کو اس چیز کا مکلف نہیں بنایا جاتا, اللہ اسے ایسے بوجھ کا مکلف بناتا ہی نہیں جس کی اس میں طاقت نہیں ہوتی. تو فرمایا اگر تمہیں طاقت ہے تو حج کرو. ومن کفر, اور جو طاقت ہونے کے باوجود انکار کرے, فإن اللہ غنی عن العالمین, تو اللہ تعالیٰ سارے جہانوں سے بے پرواہ ہے. کوئی آئے پھر بھی اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی نہ آئے پھر بھی اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ تو خوش قسمتی ہے کہ وہ بلا لے اور حضور کی نظر کرم ہو جائے, مدینہ پاک حاضری ہو جائے, بیت اللہ شریف میں حاضری ہو جائے, وہاں حج کی ساتھ مل جائے, عمرے کی ساتھ مل جائے. اب دیکھیں جو حج نہیں کر سکتے عمرے کی گنجائش ہوتی ہے تو اللہ پاک نے عمرہ رکھا ہوا ہے وہ ہو جاتا ہے. بلکہ رمضان شریف میں ایک بوڑھی عورت حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, عرض کی یا رسول اللہ میں تو کمزور ہوں, میں تو حج نہیں کر سکتی.
तो हुजूर ने फरमाया कि तुम रमज़ान में उम्रा करो, तुम रमज़ान में उम्रा करो। ममन ए तमारा रमज़ाना फ़कद हज्जा मई, फरमाया जिसने रमज़ान में उम्रा किया गोया कि उसने मेरे साथ हज किया। तो बूढ़ी औरत ने सवाल किया तो कर्म सब पे हो गया है जी। तो बहुत सारे लोग होते हैं जो हज नहीं कर सकते, वो रमज़ान शरीफ को चले जाते हैं, जो रमज़ान शरीफ को नहीं जा सकते। वैसे तो बहरहाल चूँकि हमारा मौजू हज है, उम्रा है, उस घर के चंद चंद बातें ये ईद से पहले हम इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे कि हज बड़ी अजीम इबादत है और ये इश्क व मस्ती वाली इबादत है। इसमें लिबास बदला जाता है, जगह बदली जाती है, माहौल बदला जाता है और इसकी कफियात जो हैं वो देखें, नमाज है हम यहाँ पढ़े हो जाएगी, शहर में पढ़े हो जाएगी, डस्का में पढ़ें, लाहौर में पढ़ें, हो जाएगी नमाज, ज़कात भी हो जाएगी, रोज़ा भी हो जाएगा। लेकिन हज एक ऐसी इबादत है, हज और उमरा ये यहाँ नहीं होगी, ये वहीं होगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं वहाँ आओ और जहाँ जहाँ मेरे बंदों ने मुझे राज़ी किया है वहाँ आकर मुझे भी राज़ी करो। लिबास बदला जाता है, दो कपड़े सफ़ेद चादरें जो अल्लाह के खलील ने पहनी थी वो पहनो और मेरे घर के गिर्द जो है वो चक्कर लगाओ। तो ये हज जो है ये एक इश्क व मस्ती की इबादत है, इसमें अकल का कोई अमल दहल नहीं। बंदा ये कह ले कि नहीं जी यहाँ शलवार कमीज़ में नमाज हो सकती है तो हाँ तवाफ़ क्यों नहीं हो सकता, भाई ये तेरी मर्ज़ी नहीं, ये तो उस मालिक की मर्ज़ी है। अल्लाह ताला ये देखते हैं कि मेरी मर्ज़ी के मुताबिक कौन चलता है। तो हज के मतलब इसकी फजीलत के मतलब जो अहादीस हैं वो चंद हम समात करते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह के साहबजादे हैं और चार अब्दुल्ला बड़े मशहूर हैं सहाबा कराम में। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ये बड़े फ़कीह थे और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर ये बड़े बहादुर थे, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ये बड़े फ़कीह थे, ये बड़े फ़कीह थे। तो फरमाइए तीन अब्दुल्ला जो हैं ये बड़े मशहूर हैं। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी हुज़ूर का नाम आए पढ़ा करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हुज़ूर ने फरमाया बुनी अल इस्लाम वला हमसिन, इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर है, शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, गवाही देना कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ये गवाही देना, व इकाम सलात नमाज कायम करना, व इताज़ ज़कात ज़कात देना, व हज्जिल बैत और बैतुल्लाह शरीफ का हज करना, व सौम रमदान और रमज़ान के रोज़े रखना। तो चौथा रुकन जो है वो हज बैतुल्लाह, चौथा रुकन हज बैतुल्लाह है, बैतुल्लाह शरीफ का हज करना है। इस तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपसे ही रवायत है, वो फरमाते हैं कि हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया ऐ लोगो तुम पर हज फ़र्ज़ कर दिया गया, तुम पर हज फ़र्ज़ कर दिया गया है इसलिए हज किया करो। तो एक सहाबी थे उठ के खड़े हो गए, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हर साल हज करना है? उन्होंने तीन दफ़ा ये सवाल दोहराया कि या रसूलल्लाह क्या हर साल करना है, क्या हर साल करना है? तो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया अगर मैं कह दूँ हाँ तो फिर हर साल हज करना ज़रूरी हो जाएगा, इसलिए नबी से कसरत सवाल ना किया करो। जितना शरीयत ने कहा है, जितना कहा है, जैसा कहा है उतना किया करो, अपनी मर्ज़ी ना किया करो। फरमाया अगर मैं कहता हाँ तो फिर हर साल हज करना ज़रूरी हो जाता है जी। तो फरमाया कि कसरत सवाल अम्बिया से ना किया करो। पहली उम्मतें इसी वजह से हलाक हो गई कि वो अम्बिया से कसरत सवाल करती थी, क्यों क्यों क्यों, बस जो नबी ने फरमाया वमा अताकुम रसूल फ़हज़ू हो वमा नहाकुम अनहु फ़ंतहू हो, जिस चीज़ का नबी हुक्म दे दे वो कर लो, जिससे मना कर दे उसे मना हो जाए, बस ये हमारी शरीयत है, ये हमारा दीन है कि जो अल्लाह के रसूल ने जितनी हद मुतय्यन की है, अब हम पर चार रकतें फ़र्ज हैं तो चार ही पढ़नी, हम क्यों पांच पढ़ें, पांच नमाज़ें फ़र्ज हैं तो छठी क्यों साथ में लाएँ, बाकी सब नफली है।
रोज़े 29 या 30 हैं उतने ही करने हैं, ज़्यादा ना करें, ये अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी है। तो वो अल्लाह ताला ने जितना हम पर फ़र्ज़ किया है, जो चीज़ फ़र्ज़ की है उतना ही हम पर करना ज़रूरी है, उससे ज़्यादा करना ज़रूरी नहीं। तो फरमाया अगर हर साल कह देते तो हर साल हज करना, अगर आज के ज़माने का हिसाब लगाएं तो कितना मुश्किल है। तो फरमाया अगर एक दफ़ा तुम पर फ़र्ज़ हो गया तो कर लिया करो। और ये बड़ी गनीमत है कि इंसान के पास बाज़ का सहूलत होती है तो वह कहता है चलो यार अगले साल कर लेंगे, अगले साल पता नहीं कौन सी मजबूरी आ जाए, कौन से मामलात पड़ जाएँ, कौन से कर्ज़े चढ़ जाएँ। इसलिए सहूलत है, आप समझते हैं कि मेरे पास मामलात मुकम्मल हैं तो पहली फुर्सत में ये फरीज़ा अदा कर लें। हजूर ने फरमा हज किया करो, अल्लाह ताला तुम्हें गनी कर देगा, अल्लाह ताला तुम्हें गनी कर देगा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा कर देगा। तो फरमाया तो फिर अगली हदीस से पाक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है, फरमाते हैं हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल अमल अफजल, सबसे बेहतरीन अमल क्या है। तो हजूर ने फरमाया ईमान बिल्लाह व रसूलिही, अल्लाह उसके रसूल पर ईमान लाना, अल्लाह उसके रसूल पर ईमान लाना ये सबसे बेहतर, इसके बगैर तो कोई चीज़ कबूल ही नहीं है। फिर फरमाया सुम्मा माज़ा या रसूलल्लाह, इसके बाद कौन सी चीज़ अफजल है। तो काल अल जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद करना, अल्लाह की राह में जिहाद करना। सुम्मा माज़ा या रसूलल्लाह, इसके बाद काल हज्जुन मबरूरुन, फरमाया तीसरी जो अफजल चीज़ है वो हज मबरूर करना है। और हज मबरूर क्या चीज़ होती है, ला रफसा वला फसूका वला फसादा, ऐसा हज जिसमें कोई बंदा झगड़ा ना करे, को फितना फसाद ना करे, को खिलाफ शरीयत काम ना करे, ऐसा हज करे। हजूर ने फरमाया हज इसको हज मबरूर कहते हैं, जब बंदा ऐसा हज करके वापस आता है तो ऐसे होता है कि उस पर कोई गुनाह ही नहीं होता, गुनाहों से पाक होता है। तो अक्सर देखते हैं कि लोग हाजी जो हैं वो यहीं से गिले शिकवे शुरू कर देते हैं, ये हो गया वो हो गया, बल्कि गिले शिकवों से बचना चाहिए और जो भी चीज़ है उस पर सब्र करना चाहिए। ये हज जो है ये सब्र का नाम है, बर्दाश्त का नाम है। बहुत सारे इसमें चूँकि हमारे लिए एक बहुत बड़ा अलमिया है, क्योंकि मैं कई दफ़ा अल्लाह पाक ने ये सआदत अता फरमाई, हमारे हुजाज कराम अक्सर बग़ैर तरबियत के जाते हैं, बग़ैर जो है वो पढ़े के जाते हैं, तरबियत नहीं होती, कुछ इंतज़ामी मामलात होते हैं, कुछ सफरी मामलात होते हैं। तो जब तरबियत होगी उन्हें समझाया जाएगा कि हज कैसे करना है, इसके क्या क्या लवाजमात हैं, उनमें वो जज्बात पैदा किए जाएं। तो मैं हम 2017 में जब हज के लिए हम गए तो वहाँ हम जो है वो कुछ हाजियों को किबला पीर साहब ने कहा कि हाजियों का हाल अहवाल पूछते हैं, तो हाजियों से पूछा तो उन्होंने कहा जनाब बाकी तो सारे मामला ठीक हैं, यहाँ हमें मोबाइल की सिम नहीं मिल रही। अब ये अजीब मसला है कि आप तो कहा कि सिम लेना तो आपका काम है, आप सिम लें जाके, तो बंदे की तवज्जो जो है वो असल मकसद की तरफ हट के वो दूसरी तरफ, जिस तरह पिछले दिनों सऊदीया ने एक अपना मोबाइल पे उन्होंने एक मूवी एक तस्वीर उन्होंने जारी की कि आज से 10-15 साल पहले खाना काबा के गिर्द हाथ उठते थे तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, और उन्होंने पिछले साल जो है वो खाना काबा की जो तस्वीर छाया की तो हर हाथ में मोबाइल था। न कि ये फ़र्क है, इसलिए कहा कि जो आप काम करने आए हैं ज़रूरी ठीक है, आपने एक दफ़ा ये मामला कर लिया है, तस्वीर बना ली है सारा कुछ, लेकिन इसको अपना मकसद ना बनाए कि आप कदम कदम पर ये चीज़ कर रहे हैं। इस तरह उस चीज़ से आप महरूम रह जाते हैं जो चीज़ आप वहाँ करने गए, वहाँ जो बरकात हैं 160 रहमतें हर वक्त खाना काबा पर बरसती हैं, और हर चक्कर में बंदे की दुआ कबूल होती है, फरिश्ते आमीन आमीन कहते हैं, और जिनकी दुआ उनकी आमीन से मिल जाती है वो दुआ कबूल हो जाती है। तो ऐसा ना ना हो कि हम चक्कर लगा रहे हों, अल्लाह ताला वो बार बार चक्कर नसीब फरमाए, तो हमारी वो असल चीज़ ही रह जाए, वो फरिश्ते आमीन आमीन कह रहे हैं और हम मोबाइल खोल के अपना तवाफ़ और उमरा दूसरे अपने पाकिस्तान को दिखा रहे हैं। बाज़ चीज़ों को हमने जो ऐसी
ज़रूरी नहीं है, उनको हमने अपने ऊपर वाजिब कर लिया है। तो इस चीज़ से भी एहतियात करनी चाहिए। एक हद तक वो काम करके आप अपने खाना काबा शरीफ और मदीना पाक, जिक्र अजगार, कुरान पाक, तोबा इस्तगफार वो करें तो ये सबसे बेहतर है, और यही उस जगह जाने का मकसद भी है। तो फरमाया कि हज मबरूर जिसमें कोई फितना फसाद ना हो, कोई झगड़ा ना हो, कोई लड़ाई ना हो। और ये बात ज़रूरी भी है और ये अखलाकी तौर पर भी बेहतर है कि जब आप हज करने के लिए जाएं, उमरा करने के लिए जाएं, तो अपने दोस्त अहबाब, अपने वालदैन, अपने अजीज़ व अक़रबा उनसे मिल कर जाएं। उनको उनसे जो है वो अगर कोई गलती कोताही है वो माफ़ी मांग के जाएँ। हाते उम्र फारूक रज़ी अल्लाह तआला आप फरमाते हैं कि मैं एक दफ़ा ना उमरा करने के लिए जाने लगा तो मैं हजूर से मिलने के लिए गया, तो मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आजकल तो ना जाने वाले का पता चलता है ना आने वाले का पता चलता है, इसलिए मिल के जाएँ, हो सकता है किसी ने दुआ के लिए कहना हो, किसी ने कोई अपनी मरूज़ात पेश करनी हो। तो हज़रत उमर फारूक मिलने के लिए गए हजूर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हजूर ने पता क्या इरशाद फरमाया, आपने फरमाया या उखैया ला तनसाना फी दुआए का, ए मेरे भाई हमें अपनी दुआओं में भूल न जाना। और एक रवायत में ये फरमाया अशरीक ना फी दुआए का, क्या हमारे भाई हमें अपनी दुआओं में शरीक रखना। नबी को दुआ की ज़रूरत तो नहीं होती, हमारे लिए सुन्नत बना दी गई कि जब कोई जाने लगे उसका फ़र्ज ये है कि मिल के जाए या उसे मिलो, और जो उससे मिल रहा है उसे ये कहे कि यार हमें अपनी दुआओं में याद रखना, हमारा सलाम हजूर की बारगाह में पेश करना, जब खाना काबा शरीफ के पास जाओ तो ये हमें भी दुआओं में याद रखना, जब हतीम के पास पहुंचो हमें भी दुआओं में याद रखना, सफ़ा मरवा में जब जाओ तो वहाँ भी दुआओं में याद रखना, मैदान अरफात में पहुँचो तो वहाँ दुआओं में याद रखना। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला आपने पता क्या इरशाद फरमाया, आपने फरमाया कि जो अल्लाह के नबी ने मुझे भाई कहा ये मुझे कायनात की सबसे बड़ी नेमत, ये लफ्ज़ हैं जो अल्लाह के नबी ने मुझे अपना भाई कहा। तो हज किया करो। फिर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, हुज़ूर ने फरमाया अल उमराता इला अल उमराते कफारतुन लिमा बैनहुमा, एक उमरा दूसरे उमरे के दरमियान जितने गुनाह होते हैं सब की बख्शिश करवा देता है। कई बंदे जोड़ते रहते हैं, जोड़ते रहें, तौफीक मांगते रहें तो अल्लाह ताला तौफीक दे देता है। वो कहते चलो हज नहीं, चलो यार उमरा करते हैं, तो वही अपने मामला लगाव होता है ना, किसी चीज़ से लगाव होता है। बाज़ मैंने ऐसे अहबाब देखे हैं, मैं एक दफ़ा दुबई में था तो वहाँ मैंने एक मस्जिद में जुमा पढ़ाना था, तो वहाँ एक हाजी साहब से मुलाकात हुई, तो उन्होंने उनके हाथ में पासपोर्ट था, टिकट थी, तो उन्होंने कहा जनाब मैं सिर्फ यहाँ जुमा पढ़ने के लिए आया, मैंने कल उमरे के लिए जाना है। तो उन्होंने कहा कि ज़िंदगी का मेरा कोई साल ऐसा नहीं गुजरा जब मैं उमरे के लिए ना गया, मैं थोड़ा थोड़ा मैं जमा करता रहता हूँ करता रहता हूँ, ना जाऊँ तो बेकरारी सी रहती है। तो ये एक लगाव की बात होती है, एक मोहब्बत और शौक़ की बात होती है कि जो है जिस बंदे की तवज्जो वहाँ होती है, जी चाहता आया हूँ फिर चला जाऊँ, आया हूँ फिर चला जाऊँ। जिस तरह मौलाना जामी रहमतुल्लाह ताला वो जाते थे और किस कफ़ियत और इस हाल में जाते थे कि जब रोज़ा पाक हाज़री होती थी तो क्या होता था, क्या मेरे बेटे जाओ और फिर आओ, आवाज़ें आती थी कि जाओ और फिर आओ, ठीक है। तो फरमाया कि एक साल सलाम पेश किया तो आवाज़ आई कि जाओ, खैर के साथ जाओ, लेकिन ये नहीं कहा गया कि वापस भी आओ। तो समझ गए कि ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी हाज़री है, क्योंकि दोबारा बुलावे के लिए बाज़ रवि वो दोबारा नहीं कहा गया कि दोबारा आओ, तो समझ गए कि मेरी ज़िंदगी का आखिरी आवाज़ आखिरी हाज़री है। तो मेरे दोस्तों ये तो करम है अल्लाह ताला की मेहरबानी का, हजूर के करम का, कि जो बार बार बुलाए जाते हैं। वरना बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं कि जिनकी ज़िंदगी गुजर जाती है, लेकिन अगर तौफीक नहीं मिलती तो सामान तो तैयार रखें, कोशिश तो रखें, ठीक है ना जी, जहन तो रखें, और उस हदीस का फिर अजर मिलेगा कि अल्लाह पाक जब ऐसे बंदे को
नामा माल पेश करेंगे तो उसमें हज भी लिखा होगा, सदका भी लिखा होगा, उमरा भी लिखा होगा। तो वो कहेगा या अल्लाह मैंने कोई हज तो किया कोई नहीं, उमरा किया कोई नहीं, गरीब आदमी था, सदका कैसे देता, तो मैंने तो कोई नहीं किया। तो अल्लाह पाक ने फरमाया जब हाजी जाते थे तो रोता था, उमरा करने वाले जाते थे तो रोता था कि या अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, तो जब रोता था तो हम तेरा हज लिख लेते थे। सुभान अल्लाह, जब उमरा करने के जाते तो उमरा लिख दिया जाता था, जब सदके के लिए तो बेकरार होता, दे नहीं सकता था, तो तेरी वो नेकी आज उसका सवाब तुम्हें दिया जा रहा है। इन नमल अमाल बिनियात, अमाल का दारो मदार नियत पर है। तो ये है कि हज करना, उमरा करना, तो एक उमरा दूसरी उमरे के दरमियान जितने गुनाह होते हैं अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देते हैं, वो कादर है, वो करीम है। फिर आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपसे मरवी है, उन्हें अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नराल जिहादा, हम जिहाद को देखते हैं अफजल अमल, अफला तुजाहिदु, या रसूल्लाह हम जहाद को अफसल अमल समझती हैं तो क्या हम जंग नहीं कर सकती, औरतें जंग नहीं करें लड़ें। तो हजूर सलात सलाम ने इशाद फरमाया, आपने फरमाया लकिन अफजल जिहाद हज मबरूर, आप फरमाया औरतों का बेहतरीन जिहाद हज करना है, हज करें, यह भी जिहाद ही है ना, हज करें। बाज़ औरतें अकेली जाती हैं, नहीं जाना चाहिए बग़ैर महरम के ना जाएँ, अगर महरम नहीं है तो उन पर हज फ़र्ज़ ही नहीं, उमरा फ़र्ज़ ही नहीं, इसलिए उनके साथ उनका को भाई बेटा शोहर उनका बाप ये साथ हो, वरना बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हज और उमरे के लिए औरत के साथ महरम का होना ज़रूरी है, इसलिए फरमाया कि औरत का बेहतरीन जिहाद जो है वो हज करना है, हज मबरूर है। तो खुशकिस्मत हैं वो ख़वातीन भी जो हज करती हैं। हज़रत इमाम हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह तआला, कई आपने हज फरमाए, बल्कि एक रवायत में आता है कि हज़रत इमाम हुसैन ने 55 हज फरमाए, 42 हज फरमाए, 42 कम व बेश, और हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला के बारे में भी कम व बेश इतने हज, हर साल हज। तो इससे इंसान को एक बड़ी तकवीत मिलती है, ईमान ताज़ा होता है और इंसान को पता चलता है कि मेरा ताल्लुक किस वाहदहू ला शरीक के साथ। तो फरमाया ये हज किया करो, औरत का बेहतरीन जिहाद ये हज मबरूर है। फिर हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास वो फरमाते हैं कि उमरा तो फिर रमज़ान तअदिलु हज्जतन, रमज़ान में उमरा करना हज के बराबर है। इनकी रवायत है, एक मैंने वो बूढ़ी औरत की भी सुनाई है। तो मेरे दोस्तों कहने का मकसद ये है कि हज जो है ये एक इश्को मोहब्बत और कैफ़ व सुरूर और मस्ती का नाम है कि अल्लाह ताला एक बंदे को कहते हैं दो लिबास में आओ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक वो फरमाते हैं कि मैं बास कहते हैं जनाब ये हज की सआदत कैसे मिलती है, तो मैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक का ये वाक़या पढ़ रहा था कि वो कहते हैं कि मैं एक खाना काबा में हज करने के लिए गया तो मैंने तवाफ़ में एक बंदे को देखा तो वो दुरूशी पढ़ रहा था, फिर मेरी सफ़ा मरवा मुलाकात हुई तो वो दुरूशी पढ़ रहा था, फिर मजदलफा मुलाकात दुरूशी पढ़ रहा है, अरफात में दुरूशी पढ़ रहा है, मीना में दुरूशी पढ़ा है, तो बार बार मुलाकात होती गई। तो मैंने उससे पूछा कि बेशुमार वज़ाइफ़ हैं, बेशुमार तस्बीहात हैं, तुम दुरूशी पढ़ रहे हो, उसने कहा बात यह है कि अल्लाह ताला से मैं हज की तौफीक मांगता था तो मुझे मेरे शेख ने बताया कि कसरत से दुरूद व सलाम पढ़ा कर, तो मैंने कसरत से अभी हाफ़िज़ साहब उमरा करके हैं माशाल्लाह, है नहीं, तो माशाल्लाह ये आँखें सुमजूर हैं लेकिन सरकार ने बुला लिया, अल्लाह ने बुला लिया है जी, तो जब वो बुलाता है तो कोई रोक नहीं सकता। तो फरमाते हैं कि मैं दुरूशी मैंने वजीफ़ा बनाया तो अल्लाह ताला ने मुझे यहाँ आने की तौफीक बख्श दी, तो मैं उस हस्ती को बार बार क्यों ना याद करूँ कि जिन पर दुरूद पढ़ने से अल्लाह ने मुझे यहाँ बुला लिया। तो ये भी एक वजीफ़ा, कसरत से दुरूशी पढ़ने से भी अल्लाह ताला हज की तौफीक देते हैं, उम्र की तौफीक देते हैं। अल्लाह ताला जो हुजाजे कराम जा रहे हैं अल्लाह ताला सब के हज को कबूल फरमाए और सब के मनासक में अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुनते अदा फरमाए।